आज एक छोटी सी रोड ट्रिप पर चलते हैं। ये है गाजियाबाद से दादरी ग्रेटर नोएडा। अभी हम खड़े हुए हैं मेरठ दिल्ली हाईवे पर और यहाँ पे एक कॉलेज पड़ता है हाईटेक करके। यहाँ से हम शुरू करेंगे और देखते हुए चलते हैं कैसा हाईवे है और बीच में कुछ बातचीत भी करेंगे। आओ चलो स्टार्ट करते हैं।